पप्पी रोज सुबह धूप निकलने से पहले उठ जाता। कभी चाय की दुकान पर गिलास धोता तो कभी सब्जी वाले के ठेले पर सामान सजाता। उसके कपड़े पुराने और फटे थे, मगर चेहरे पर मासूम मुस्कान और आंखों में उम्मीद की रोशनी थी। उसका सपना बड़ा नहीं था, बस मां की झोपड़ी में एक ढंग का खाना पहुंचाना। कई बार खुद भूखा सोता, पर मां के सामने हमेशा कहता, मैंने पेट भरकर खाया है। मां जब कौर उठाती और प्यार से देखती तो पप्पी की थकान पल भर में मिट जाती। यही उसकी सबसे प्यारी जीत थी। अगर ये कहानी आपके दिल को छू गई हो तो सब्सक्राइब जरूर करें।